मैं आप लोगों को आज दिखाने वाला हूँ जो ईओन गाड़ी में एक्चुअली प्रॉब्लम आया है, जो इसमें नॉइज़ का प्रॉब्लम आ रहा है। तो इसका इशू के लिए हम लोग का सिस्टम में जो मेरा जो बंदा है, जो वो बोला टेस्ट ड्राइव करके जो गाड़ी में एक्चुअली क्लास प्लेट का इशू आ रहा है। तो क्लास प्लेट में साथ साथ उसका जो गियर बॉक्स का अंदर रिलीज बेयरिंग होता है, तो रिलीज बेयरिंग में उसका तरफ से नॉइज़ आ रहा है। तो उसी के लिए आज इसको क्लास प्लेट का चेंज करना पड़ेगा। तो देखते हैं क्लास प्लेट कैसे चेंज करता है, आइए देखते हैं। वीडियो के एंड तक बना रहिएगा, ठीक है। थैंक यू। फ्रेंड्स, जो नॉइज़ है देखिए आप देख रहे हैं जो इंजन से जो नॉइज़ आ रहा है वो थोड़ा हल्का करके कटा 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 साउंड नॉइज़ आ रहा है। उसका साउंड का प्रॉब्लम जो है तो वो रिलीज बेयरिंग का नॉइज़ है। हाँ, आप लोगों को दिखाई दे रहा है। यही नॉइज़ के बारे में मैं बता रहा हूँ। चलिए देखते हैं नॉइज़ कैसे सॉल्व किया जाता है, ठीक है। पहले जो बोथ साइड का जो व्हील है उसको निकालना पड़ेगा। हाँ, उसके बाद जो इलेक्ट्रिकल आइटम है उसको भी थोड़ा निकालना पड़ेगा और बैटरी को भी डिस्कनेक्ट करना पड़ेगा। इसके लिए इसीलिए बैटरी पोल भी निकालना पड़ेगा। बैटरी डिस्कनेक्ट करने के बाद जो आपका जो नीचे का सस्पेंशन का आइटम है, जो टायरोडेन वगैरह है, ब्रेक वगैरह है, उसको निकालना पड़ेगा। सब नाटू जो सब निकालना पड़ेगा। क्लच केबल भी खोलना पड़ेगा। सॉकर का जो आइटम है उसको भी निकालना पड़ेगा। उसके बाद गियर बॉक्स का ऊपर में जो नाट वगैरह है वो सब पूरा ढीला देके निकालना पड़ेगा। उसके बाद गियर बॉक्स का नीचे का जो नाट वगैरह है एंड जो आपका गियर बॉक्स जो साथ गियर केबल है उसका लॉक सब निकालना पड़ेगा, क्योंकि गियर केबल जो पूरा खोलना पड़ेगा, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगा, नहीं तो गियर बॉक्स भी नहीं उतरेगा। अब गियर बॉक्स का जो केबल है वो खोल गया है। नीचे का जो गियर बॉक्स का माउंटेन का नाट भी लूज देके निकालना पड़ेगा, नहीं तो गियर बॉक्स से नहीं उतरेगा। अब गियर बॉक्स से जो गियर ऑयल है गियर बॉक्स में उसको भी पूरा ड्रेन देके निकालना पड़ेगा। पूरा खाली करना पड़ेगा गियर बॉक्स जो ऑयल है। गियर बॉक्स का साइड में जो सब नट वगैरह है, साइलेंसर मिनी पोल के साइड में, उसको भी निकालना पड़ेगा। नीचे वाला जो लोअर आर्म है दो साइड का लोअर आर्म में निकालना पड़ेगा, नहीं तो एक्सेल नहीं निकलेगा। अब उसके बाद एक्सेल निकालेगा। जो ड्राइव शैफ्ट है उसको भी दो साइड का दो ड्राइव शैफ्ट है, दो निकालना पड़ेगा। अब दो साइड का जो ड्राइव शैफ्ट है वो भी निकल गया। अब धीरे धीरे जो गियर बॉक्स भी धीरे धीरे निकालना पड़ेगा। अब गियर बॉक्स का जो सारा नाट वगैरह है वो सब तो पूरा खोल गया। अब एक गियर बॉक्स डाउन देंगे, इसीलिए जो जैक है गियर बॉक्स जो नीचे वाला जो सपोर्ट रखने का जो जैक है, तो इंजन में सपोर्ट दिया गया। देख के धीरे धीरे गियर बॉक्स डाउन देके निकालना पड़ेगा।
इंजन का जो नीचे वाला जो सेल्फ का आइटम है, सेल्फ जो है उसको भी लूज़ करके साइड में निकालना पड़ेगा, नहीं तो गियर बॉक्स तो नहीं निकलेगा। तो फ्रेंड्स, जो गियर बॉक्स था वो निकल गया। अभी देखेंगे इसमें रिलीज़ बेयरिंग का क्या हालत है। रिलीज़ बेयरिंग का तो हालत तो ठीक नहीं है, उसमें से नॉइज़ आ रहा है, तो देखना पड़ेगा। तो दिखाई दे रहा है जो क्लास प्लेट का जो आइटम है, क्लास प्लेट और प्रेशर प्लेट, उसका भी हालत इतना ज़्यादा ठीक नहीं है, उसको भी तो चेंज करना पड़ेगा। तो उसका जो फ्लाई व्हील वाला नाट है, नाट वगैरह धीरे धीरे लूज़ देके उसको भी निकाल के तो उसको चेंज करना पड़ेगा। ठीक है, तो काम करते हैं। ठीक है, देखते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, क्लास प्लेट निकालने का जो काम था वो हम लोगों का काम पूरा हो गया। तो अब देखते हैं फ्लाई व्हील का क्या हालत है। फ्लाई व्हील का हालत भी इतना ज़्यादा ठीक नहीं है, को थोड़ा सीरीज पेपर से साफ़ा करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, अभी क्लास प्लेट और प्रेशर प्लेट जो असेंबली है उसको भी फिट कर दिया। तो अभी जो क्लास प्रेशर का काम था वो भी ख़त्म होने वाला है। तो वो सब फिटिंग हो गया। उसके बाद जो क्लास प्लेट प्रेशर प्लेट का फ्लाई व्हील का जो नाट वगैरह है वो सब भी अभी टाइट कर देंगे। क्लास प्लेट और प्रेशर प्लेट का जो असेंबली है उसको ठीक से एडजस्ट करके फ्लाई व्हील का नट जो है वो लगा रहा हूँ। ठीक है, रिलीज बेयरिंग फिटिंग करने का काम भी ख़त्म हो गया। अभी गियर बॉक्स ऊपर में उठाएंगे। गियर बॉक्स ऊपर में उठाने का काम भी ख़त्म हो गया। अभी जो सब सारा नाट है और अभी टाइट कर देंगे। अभी गियर बॉक्स का जो सारा नाट है वो सब टाइट हो रहा है, ठीक तरह से टाइट देना पड़ेगा। अब गियर बॉक्स का जो सब नाट है, नाट वगैरह टाइट देने के बाद जो एक्सेल वगैरह है सब ठीक तरह से लगाना होगा। लगाने के बाद जब सस्पेंशन का जो सब सारा आइटम है, लोअर आर्म, एक्सेल, ड्राइव शैफ्ट जो और स्टीयरिंग बॉक्स का जो आइटम है वो सब ठीक तरह से फिटिंग कर रहा हूँ।
पहले वाला जो गियर ऑयल था, जो ड्रेन दिया था, उसको गियर बॉक्स लगाने के बाद रिफ़िल करना कर रहा है। ठीक तरह से रिफ़िल करने के बाद ड्रेन नट ठीक तरह से लगाना पड़ेगा। उसके बाद टायर और एंड का जो नट वगैरह है वो सब ठीक तरह से टाइट देना पड़ेगा। पुराना वाला जो क्लास केबल था उसको निकाल के नया वाला जो क्लास केबल है उसको भी फिटिंग हो गया। बैटरी टर्मिनल भी फिटिंग हो गया, बैटरी भी फिटिंग हो गया। अभी गाड़ी स्टार्ट भी हो जाएगा। फ्रेंड्स, वीडियो में पहले जो नॉइज़ था, जो कट साउंड था, वो अभी फ़िलहाल नहीं है। प्रॉब्लम का सॉल्यूशन तो हो गया। ठीक है फ्रेंड, गाड़ी का काम ख़त्म हो गया। अभी गाड़ी का जो पहले का नॉइज़ था वो गियर बॉक्स से जो आ रहा था, उसमें जो प्रॉब्लम था अभी उसका सॉल्यूशन तो हो गया। अभी देखिए इसके समझ जाएंगे जो गाड़ी का जो पहले नॉइज़ का प्रॉब्लम था अभी उसका सॉल्व हो गया। मेरा जो फ्रेंड मुझे हेल्प किया है वो वीडियो बनाने में, वो राहुल मेरा दोस्त है, वो बहुत अच्छा काम किया। ठीक है, आइए देखते हैं गाड़ी का जो प्रॉब्लम था अभी तो सॉल्व हो गया। अभी टेस्ट ड्राइव होगा, उसके बाद देखा जाएगा गाड़ी का एक्चुअली प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। ओके फ्रेंड्स, पहले जो ईओन गाड़ी का जो नॉइज़ का इशू था अभी तो फ़िलहाल सॉल्व हो गया प्रॉपर्ली। तो ठीक है, मेरा जो वीडियो है, मेरा वीडियो देख के प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब और लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, ओके बाय। ठीक है, मेरा नेक्स्ट वीडियो मैं जल्दी लाऊंगा। ठीक है, बाय बाय, टाटा।